लतिका जी नमस्ते प्रधानमंत्री जय श्री कृष्ण प्रधानमंत्री जी आपका चरण में कोटि कोटि कोटी, कोटी प्रणाम लतिका जी आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत नमस्कार लतिका जी जरा आपने विषय में बताइए आप किस लोकसभा क्षेत्र से हैं जी आपकी कौन लोकसभा क्षेत्र थे के उत्तर मालदा सात नंबर अच्छा लतिका जी आपके बुध पर চুব অভিয়ান কেসা চল হ্যাঁ আপকে বুথ পরী কারকর্তাও কি জিমেদারি তাই কর দি গিয়ে দিদি আপনার বুথে নির্বাচনী অভিযান কেমন চলছে আপনার বুথের সমস্ত কার্যকর্তাদের দায়িত্ব ঠিক করে দেওয়া হয়েছে কি আমার ওয়ার্ডে খুব সুন্দর সবাইকে আমি দায়িত্ব পালন করার জন্য বুঝিয়ে দিয়েছি সবাইকে खूब सुंदर तारा हमारे कार्यकर्ता सबा खूब भलो काज कर सब रिपोर्टिंग दी हरे कार्यकर्ता वहां पर उनके साथ वो संपर्क में गई है और अभी सभी भाजपा के तरफ ही बात कर रही है देखिए बंगाल में चुनावी हिंसा की बड़ी खराब स्थितियां हो रही है आपको प्रचार में कैसी स्थिति का सामना तो नहीं करना पड़ रहा है দেখুন পশ্চিমবঙ্গে নির্বাচনী হিংসা একটা বড় খারাপ পরিস্থিতি তৈরি করে রেখে দিয়েছে আপনি প্রচার করতে গিয়ে এমন কোন ঘটনার সম্মুখীন হতে হচ্ছে না তো আমি মহিলাদের একত্রিত করে সবাইকে সবার বাড়ি বাড়ি একজোট হয়ে প্রচার করছি হম মহিলায় সব একত্রিত হম ঘর ঘর যা রে

अच्छा जो केंद्र सरकार की योजना है जो लोगों को मुफ्त राशन मिल रहा है वो सबको मालूम है कि भारत सरकार मोदी सरकार ये मुफ्त राशन भेज रही है अच्छा भारत सरकार विभिन्न समय फ्री ते राशन दिखे से साधारण मानुष बुझते बुझा सबा बुजते मोदी सरकार रहे हैं और वो समझ भी रहे हैं लतिका जी मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आप लोग हिम्मत से काम कर रहे हैं देखिए पश्चिम बंगाल के चुनाव में सबसे बड़ी चुनौती चुनावी हिंसा की होती है लेकिन चुनाव आयोग ने सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध किए हैं हम सब भी बंगाल की स्थिति पर नजर बनाए रखते हैं आपको एक एक वोटर के घर पहुंचना है और परिवार के सदस्यों को हौसला देना है কিもん লিডার করে দেখুন পশ্চিমবঙ্গে নির্বাচনের সবথেকে বড় চ্যালেঞ্জ হিসেবে দাঁড়িয়ে যায় নির্বাচনী হিংসা কিন্তু নির্বাচনী কমিশন সুরক্ষার জন্য সমস্ত রকম ব্যবস্থা করছে আমাদের সমস্ত কিছু ব্যবস্থা করেছে এই বিষয়ে आप अपने बूथ के हर व्यक्ति से मिले उसे भाजपा की नीतियां बताएं और उसके अपेक्षाओं से जुड़े अपना विभिन्न प्रकल्प से गुला साधारण मानुषर का दिखे की ऐसा नहीं होगा लतिका जी से हमारी बात हो रही थी और मैं तो लतिका जी को यही कहूंगा उसके माध्यम से सभी कार्यकर्ताओं को भी कहूंगा कि आप अपने बूथ के हर व्यक्ति से मिले उसे भाजपा की नीतियां बताए और उसकी अपेक्षाओं से जुड़े बूथ स्तर पर मंडल स्तर पर और विधानसभा के स्तर पर अपने वोटर्स का पूरा डेटा अपने पास रखें।